देखिए, जैसे आप सबको ज्ञात है, दिनांक 18/10/2025 को जनपद सोनभद्र में जब हमारी संयुक्त चेकिंग चल रही थी एक्साइज टीम के साथ, तो हमने लगभग 1,19,675 शीशी की कफ सिरप की बरामद करी थी। उसी क्रम में हमारी जब ये विवेचना आगे बढ़ी तो उसके उपरांत जनपद गाजियाबाद में और बीच में जनपद रांची में, झारखंड में हमने कुछ कफ सिरप की ये बॉटल बरामद करी थी। अभी तक जांच में ये स्पष्ट हुआ था कि कई सारी फर्जी दवाइयों की दुकान क्रिएट की गई हैं, जिसमें दिखाया जाता था कि इसकी सप्लाई हो रही है, पर वो दवाई उन दुकानों पे ना जा करके अन्य कहीं जगह स्मगल की जा रही थी। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।